अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ज़बरदस्त ऐप लेकर आया हूँ। इस ऐप से आप बहुत आसानी के साथ वीडियो का शोर ख़त्म कर सकते हैं। चले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपने सर्च करना है ऑडियो लैब। मैंने पहले से इस ऐप को इंस्टॉल कर लिया है, आप भी इस ऐप को इंस्टॉल कर लें। मैं इस ऐप को ओपन करता हूँ। अब इस ऐप को ओपन करने के बाद आपने नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपने इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद मैंने पहले से एक वीडियो रिकॉर्ड कर ली है जिसमें शोर है। चेक कर लिया इस वीडियो में शोर है। आप इस वीडियो में शोर को कैसे ख़त्म करें, आपने सबसे पहले ये चौथे वाला ऑप्शन को क्लिक करना है। चौथे वाला ऑप्शन को क्लिक करने के बाद आपने फोर कर देना है, इस पर ओके कर देना है। तो आप चेक कर लें इस वीडियो में बिल्कुल शोर ख़त्म कर दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। फिर आपने इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपकी वीडियो सेव हो चुकी है। आप हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक भी करते हैं। शुक्रिया आपका।